हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू पानी इंस्टीट्यूट। फ्रेंड्स, हम आज आपके लिए लाए हैं एक पजल। इस पजल में लास्ट वीडियो में जो आपसे पूछी गई थी उसका सॉल्यूशन है। फ्रेंड्स, इधर से हम ग्रीन थीफ को भेजेंगे, उधर से वह एक मर्चेंट के साथ दूसरा मर्चेंट आ जाएगा। फिर इधर से एक ब्लू को लेके ग्रीन वाला मर्चेंट जाएगा। उसके बाद वो ग्रीन मर्चेंट एक ग्रीन चोर के साथ वापस आएगा। उसके बाद यही इधर से एक ब्लू चोर को लेके जाएगा मर्चेंट, उधर से दोनों मर्चेंट वापस आ जाएंगे और फिर इधर से चोर को वापस भेज देगा। इस तरह से फ्रेंड्स इस पजल का सॉल्यूशन आपके लिए ये हो गया। अब फ्रेंड्स, हम एक पजल और आपके लिए लेके आते हैं। आपको इस पजल का सॉल्यूशन प्रोवाइड कराना है। पजल कुछ इस तरह से है कि 3 एथलीट अपने कोच के साथ 3 एथलीट को नदी पार करनी है। एथलीट दूसरे एथलीट के साथ जा सकता है, लेकिन दूसरे एथलीट के जो स्टूडेंट है उसके साथ नहीं जा सकता। ये कैप वाले कोच हैं और ये बनियान में ये एथलीट है। अब एथलीट के साथ जा सकता है, कोच के साथ जा सकता है, लेकिन एक तरफ एक एथलीट दूसरे कोच के साथ नहीं रह सकता। उसका कोच उस साइड में होना ज़रूरी है, तभी एक एथलीट दूसरी साइड जा सकता है। इसमें आपको सभी को उस पार ले जाना है। कंडीशन है एथलीट के साथ जा सकता है, दूसरे के कोच के साथ नहीं। ऐसे ही कोच के साथ जा सकता है, दूसरे के एथलीट के साथ नहीं। आपको सभी को पार करना है। फ्रेंड्स,